वेलकम गाइस, सत्य यूट्यूब चैनल सत्य यूट्यूब में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं इंटर स्तरीय पदों पर जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ है उसके बाद जो है काफ़ी बच्चों के जो कन्फ्यूज़न है वो मैं यहाँ पर आपका दूर करने वाला हूँ। वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को भी बटन दबा देना। बेल आइकन बटन दबा दोगे तो आपको जब भी वीडियो डाली जाएगी तो एक नोटिफिकेशन जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आपके सामने एक पीडीएफ खुला हुआ है जो कि एडवर्टाइजमेंट है आपका इंटर स्तरीय लेवल के मेंस इंटर स्तरीय लेवल का जो वैकेंसी आई थी उसका एडवर्टाइजमेंट है। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैं आपको साफ साफ पढ़कर बताऊंगा कि किस में टाइपिंग टेस्ट होगा, किस में टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, किस में फिजिकल होगा, किस में क्या क्या डिमांड रखी गई थी, वो सारा इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखें, यहाँ साफ सुथरा लिखा हुआ है कि प्रतियोगिता परीक्षा 2 चरणों में आयोजित की जाएगी। प्रथम चरण प्रारंभिक, द्वितीय मेंस होगा, ये हो गया। उसके बाद लिखा है श्रेणी ए के पदों की नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा के अतिरिक्त शारीरिक क्षमता जांच भी होगी, ये हो गया। श्रेणी ए हो गया। अब श्रेणी हम बी की बात कर रहे हैं। श्रेणी बी के पदों पर नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। जिन पदों के लिए व्यवहारिक परीक्षा निर्धारित है उन पदों के लिए लिखित परीक्षा के अतिरिक्त नियमानुसार व्यवहारिक परीक्षा भी आयोजित की जाएगी। श्रेणी बी के पदों के लिए शारीरिक क्षमता की आवश्यकता नहीं है, मतलब फिजिकल जो है श्रेणी कैटेगरी बी के लिए नहीं होगा, कैटेगरी ए के लिए ही होगा। मतलब जो श्रेणी ए है उस, अब देखिए शारीरिक क्षमता जांच वाले पद अब कौन कौन से हैं वो ये देख लें। यहाँ पे देखिए वन रक्षी है, इसमें जो वेतनमान जो है ये है आपका जो विभाग है पर्यावरण एवं आपका वन विभाग है। यहाँ पे जो योग्यता मांगी थी इंटर मांगी थी, इसमें 363 जनरल सीट थी, बीसी की 2 थी, एमबीसी की 180 थी, और ये टोटल 693 नियर अबाउट 700। ओके, तो अब यहाँ पे दूसरी जो पोस्ट है आशु सहायक की है। ठीक है, आशु सहायक का अवर निरीक्षक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन थी इंटर प्लस श्रुत लेखन तथा हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण। अब नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देखें क्या क्या दिया गया है। फिजिकल के बारे में डिटेल में दी गई है। वन रक्षी के लिए शारीरिक योग्यता क्या है, 165 सेंटीमीटर ऊंचाई चाहिए, 160 है अनुसूचित के लिए, महिला के लिए 155 और महिला अनारक्षित पिछड़ा वर्ग 160 दिया है। ठीक है, अब यहाँ पे जो चेस्ट का है वो बिना फुलाए 81 और यहाँ पे 79 और यहाँ पर 86, यहाँ 84। यहाँ पे जो स्पीड है या जो पैदल चालन है उसको 4 घंटा में 25 किलोमीटर पूरा करना है और महिला के लिए 14 किलोमीटर है। ठीक है, ये डिटेल दी गई है। अब जो अदर पोस्ट हैं ये आशु सहायक, अवर निरीक्षक और टंकक सहायक, ये सब चीज़ें दी हैं, उनके लिए ये फिजिकल का डिटेल दिया गया है। ठीक है, इसमें भी आप देख सकते हैं, यहाँ आप सारा को सारा देख सकते हैं यहाँ पे, और इसको स्क्रीनशॉट ले लें, आप अच्छे से पढ़ लें। ठीक है, अब वैसे पद जिन पर नियुक्ति है तो शारीरिक क्षमता जांच की आवश्यकता नहीं है वो देख लें। यहाँ पर आशुलिपिक दिया है। ठीक है, इसमें जो है इंटर आशुलेखन टंकण एवं कंप्यूटर दक्षता ये दी गई है। ठीक है, यहाँ पर किस पोस्ट है, यहाँ पर आपका फिजिकल नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ पे दूसरी बात करते हैं सहायक अनुवादक की, यहाँ पर भी फिजिकल नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ बात करते हैं आपकी आशु टंकक, आशुलिपिक, तो यहाँ पर इंटर के साथ साथ आशुलेखन टंकण मांगा गया है, इसमें भी फिजिकल नहीं होगा। अब नीचे चलेंगे तो यहाँ पे सारी योग्यताएं आपको दी गई हैं, जिसमें अब यहाँ पे जितने सारे पोस्ट हैं इसमें फिजिकल नहीं होना है। फिजिकल नहीं होगा, व्यवहारिक परीक्षा जिसमें जैसे मांगा हुआ है, टाइपिंग का डिटेल मांगा हुआ है तो टाइपिंग मांगा है तो टाइपिंग होगी वो अनिवार्य है। ठीक है, ये चीज़ें आपको दी गई हैं पूरा डिटेल में, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको पूरा का पूरा डिटेल है जो भी पोस्ट वाइज है। यहाँ पे देख सकते हैं 38 टोटल यहाँ पे जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पे मैंने दिखाई दिया है सारा।
ये PDF अगर आपको डाउनलोड करनी होगी ना तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ पे पूरा डिटेल अच्छे से एक बार अपने से खुद से पढ़कर देख सकते हो कि क्या क्या जानकारी मैंने प्रोवाइड की है। ठीक है, अब यहाँ पर जो भी कन्फ्यूज़न है वो आपका काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर क्लियरली लिखा गया है शारीरिक क्षमता जाँच वाले पद तो श्रेणी ए में है, तो श्रेणी ए में जो भी हैं 1 2 3, यहाँ 1 2 3 4, उसके बाद देखते हैं नीचे है क्या, नीचे नहीं है। मतलब 4 पद ऐसे हैं जो शारीरिक क्षमता जांच वाले पद हैं जिसमें शारीरिक क्षमता होगा, पेट होगा। ठीक है, बाकी जो बच्चा है अब यहाँ पर देखेंगे, बाकी जो है यहाँ पर जो श्रेणी बी है वैसे पद जो जिनमें शारीरिक क्षमता ज़रूरत नहीं है वो ये सारे हैं, वो आप देख ही चुके हैं, मैं बता ही चुका हूँ ऑलरेडी। ये सारे पोस्ट जो हैं ये आप देख लें और इसका PDF जो है डाउनलोड करके अच्छे से खुद से पढ़ लें, जिससे आपका और सारा जो डाउट है वो क्लियर हो जाए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो। और कोई और भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपको सोल्यूशन दूंगा। तो टेक केयर, बाय बाय, बेस्ट ऑफ लक।